अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? अभी हम आए हैं इधर खाना खाने, नाइट का डिनर करने आए हैं। सारे इकट्ठे होकर आए हैं आज खाना खाने। इधर से आलू चिकन से अभी हम होके ना, इधर वो आइटम नहीं मिली, अभी हम आगे जा रहे हैं लफा पे, अलबेक जा रहे हैं, अलबेक पे जा रहे हैं। तो ही भी आ गए हो भाईजान, और सुनाओ सेहत भी हो? अभी हम जा रहे हैं दूसरी तरफ। अभी ना हम शवारमान पे आ गए हैं, इसका टेस्ट देखते हैं, चेक करते हैं और इसका मेन्यू चेक करते हैं क्या मेन्यू है। बाद में लफ़ा पे जाते हैं, लफ़ा पे आगे गए थे इस लफ़ा पे, तो उधर तो काम महंगा था इसलिए हम इधर आ गए। नहीं गल बनी इत्थे, हुण अगे जा रहे हैं। इत्थे गल नहीं बननी जुड़दी नहीं रही, तला भाई अगे सानू लै गए आ। हाँ जी, नहीं गल बनती, नहीं जुड़ती। लफा पे भी बात नहीं बनी, महंगा पड़ गया है लफा। अभी हम जा रहे हैं बाइकों पे चढ़ के अलबेक पे, अलबेक पे जाके मिलते हैं क्या उसका टेस्ट है, आपको वो भी बताते हैं। इसका टेस्ट है लेकिन पैसा ज़्यादा है, गरीब गुरबत में ऐसे ही होता है। सारे इकट्ठे हो रहे हैं अलबेक पे। तला अभी पहुंचा है, ये आ गए अलबेक पे, अहमद भी आ गया अलबेक पे। ठंड अरसान छड़ आर्डर आ जा, चलिए। मैं कहना अंदर जा खाइए, छड़ आर्डर आ जा, अंदर जा कोई शह खाइए। रज़वान भी थानू मिल गया, आ जा चलिए। मुन्ना अभी पहुंचा है। मुन्ने दी मोटर ही बड़ी स्लो आ, मुन्ने दी मोटर ही बहुत स्लो आ। हुण पहुंचा मुन्ना, आ जा। रफ्ता रफ्ता जाते हुए हम अन्नी पा देंगे, अन्नी पा देंगे। ये अलबेक है, ये अलबेक है, ये हम सब हैं। और मुन्ना उधर खड़ा था, खलोता है मुन्ना। अभी आपको ना इधर का नाइट का व्यू दिखाता हूँ, नाइट में कैसा व्यू है। ये देखिए नाइट का व्यू, ये देखिए। हम भी किसी दौर में ऐसे ही डिलीवरी करते थे, अभी हम खुद अपनी डिलीवरी बना रहे हैं। आप लेने आए हैं, आप खाने आए हैं। पहले किसी दौर से अही भी इदा ही करते होंगे, आते होंगे ही। ये देखे बीच का समुंदर, बीच में समुंदर है। लेक के अंदर आ गए हैं, ये देखें लेक के अंदर का। अब लाइन में लगेंगे, वो देखते हैं कब टाइम आएगा, कब आगे जाएंगे। अभी विकास भाई आगे जाके ना बिल करवा रहा है, क्योंकि हमारा बहुत वही है आज के दिन, क्योंकि हम पीछे खड़े हैं, मस्कीन लोग हैं। ये देखें, ये गुर्बत के मारे हैं अभी लोग, अभी उससे बड़े गुर्बत के मारे हैं। वरना भाई गुर्बत के मारे नहीं है, बस वही गुर्बत चेहरे से नहीं, गुर्बत चेहरे पे महसूस हो रही है। अभी ये वाला बर्गर लगवाया है, वो बिग बैग बर्गर कितने लगा है? ये देखें, ये लगवाया है जो 15 का लगा है। अभी अहमद भाई को हमने चीटे पे लगा दिया, उधर जाके लेकर आओ। हम बाहर जा रहे हैं, बाहर की तरफ, बाहर जाके समुद्र की सैर करते हैं। चलो चलिए ऊपर ऊपर चले जाते हैं। इस टाइम इतने व्यू खत्म हो गया, ऊपर जाते हैं। ऊपर ऑर्डर ले लिया और इन्होंने लाइट बंद कर दी है पूरे इधर की, तो ऑर्डर ले लिया हमने। इधर बैठेंगे अभी रफ्ता रफ्ता। चलो जी, दसो कितना मैं यार की डेगी। अच्छा, मोटी डेगी है भाई जान, इधर से नुकसान हो गया। जी भाई जान, सही किदा तला का अभी डाइट पे है। तला बताओ, डाइट पे है तला। अभी मैं भी खोल के ना मुन्ना बुजुर्गा दी हरकत करांदी, बुजुर्गा समझा को कभी खाया नहीं। ये बर्गर है।
ਬਣ ਰਹੀ देखो जी सारा खत्म करके खलो गए हुन हले अहमद भाई दा चल रहा ਅਹਿਮਦ ਉਹਨੇ ਭਾਈ ਦਾ ਲੰਗਰ ਪਾਣੀ खत्म कर दिता लंगर पानी ਚਲੋ ਯਾਰ ਚੱਕੋ ਚੱਕੋ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਆਹੀ ਬਚੀ ਐਂਡ ਤੇ ਹੋਰ ਆਵੇ फ्री हो गया हम अभी वापस जा रहे हैं मुन्ना उधर ही रह गया मैं जा रहा हूँ पता लगा है कोई गल दा बाइक लगा दी है कच्चे में अभी हम फ्री हो गए हैं वो जा रहे हैं तलहा भाई और उसके बड़े भाई और हम छोटे भाई इधर अभी रूम में जा रहे हैं रूम में जाके देखते हैं अगला क्या सीन है बहुत मज़ा आया बहुत ही मज़ा आया अच्छा मज़ा आया जिसको कहते हैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरा आज का व्लॉग अच्छा लगा अगर अच्छा लगा है लाइक करें सब्सक्राइब करें फॉलो करें और मेरे व्लॉग को पसंद कमेंट करें और कल के लिए मुझे इजाज़त दें ओके अल्लाह हाफिज़ गुड बाय टाटा अल्लाह हाफिज़।